पिछली रात एक शहजादी की हिम्मत, एक देव का गुस्सा और एक शहजादे की गुमशुदा पहचान। उस रात नखलिस्तान की अजनबी चोटी पर तीनों का इम्तिहान था। लैला जानती थी कि वह मौत की तरफ बढ़ रही है, लेकिन वह यह नहीं जानती थी कि उसके पीछे शहरयार का दिल टूट रहा था। गुफ्फा का मुंह, अंधेरे से दो साये के देव निकलते। लैला की तलवार हवा में चलती है, लेकिन सइयों पर कोई असर नहीं होता। वे उस पर झपटते हैं। एक बांसुरी की धुन। शहरयार सामने आता है। वह बांसुरी नहीं बजा रहा, वह अपनी सांसों से नखलिस्तान की रूह को आवाज दे रहा है। साये तड़पते हैं और बर्फ की तरह जमकर टूट जाते हैं। शहरयार हांफते हुए, उसकी आवाज में अर्जेंसी है। आईना गुफ्फा के अंदर है, लेकिन उसे छूना मत। गुफ्फा के अंदर रहस्यमयी माहौल। लैला हकीकत के आईने के सामने खड़ी है। शहरयार की चेतावनी उसके कानों में गूंज रही है। आईना उसे बुला रहा था, एक ऐसा सच दिखाने के लिए जो सिर्फ सल्तनत नहीं बल्कि शहरयार की रूह को भी तोड़ सकता था। शहरयार गुफ्फा के मुहाने पर पहुंचता है और देखता है कि लैला आईने को छूने वाली है। शहरयार चीखता है, लैला नहीं, लेकिन बहुत देर हो चुकी है। लैला की उंगली आईने को छू लेती है। एक तेज, कान फाड़ देने वाली गूंज, तूफान, पालना, एक बच्चे का रोना, जरकान की आंखें, शहरयार का चेहरा, आईने में नजर आने वाला बच्चा, वह खुद है। शहरयार घुटनों पर गिर जाता है। यह सच उसे एक झटके में तोड़ देता है। अचानक गुफ्फा कांप उठती है। जुरकान गुफा के बाहर से गरजता है, तुमने उसे सच दिखा दिया। जरकान कहर बनकर अंदर आता है। जरकान, मैंने तुम्हें उन जालिम इंसानों से बचाया था। शहरयार उठते हुए, उसकी आंखों में अब दर्द नहीं बल्कि एक शहजादे का निश्चय है, और मुझे मेरी हकीकत से दूर रखा। जरकान लैला पर हमला करता है। शहरयार ढाल बनता है। लैला, अगर अतीत में इतनी ताकत है तो भविष्य भी देखिए। वह आईने को जरकान के सामने कर देती है। आईने में शहरयार सिंहासन पर है, लेकिन उसकी आंखें अपने अब्बा को ढूंढ रही हैं। जरकान अपने नखलिस्तान में अकेला है, अमर, ताकतवर और हमेशा के लिए अकेला। जरकान की आंखों से एक आंसू टपकता है जो जमीन पर गिरते ही एक फूल बन जाता है। जरकान थकी हुई, टूटी आवाज़ में, जाओ, सच्चा प्यार कैद नहीं करता। वह शहरयार को आब ए हयात देता है। जरकान, अपनी कौम को संभालो मेरे बेटे। उस रात सल्तनत एक जर अफशान ने सिर्फ अपना खोया हुआ शहजादा वापस नहीं पाया, बल्कि मोहब्बत का सही मतलब सीखा। दूर रेगिस्तान में एक देव आज भी अपने बेटे की खुशहाली को देखता है, अकेला मगर अब तन्हा नहीं, कि उसकी मोहब्बत अब आजाद थी। रेगिस्तान में अकेला खिला हुआ एक फूल।